हेलो फ्रेंड्स, ये है आपका अपना चैनल द रेल एक्सप्रेस। आज अपन बात करेंगे जयपुर रेलवे स्टेशन पर न्यू प्लेटफॉर्म 7 और 6 और 7 न्यू प्लेटफॉर्म बन के तैयार हो गए हैं। देखो, इसमें सफाई व्यवस्था अब शुरू हो रही है, सफाई कार्य शुरू है। इसमें प्लेटफॉर्म बन के एकदम से तैयार है। और अब देखो, सामने गाड़ियाँ भी आ गई हैं, गाड़ियाँ भी प्लेटफॉर्म पटरी पे खड़ी हैं। तो सिग्नल का काम भी पूरा है, सिग्नल भी काम सही से कर रहे हैं। देखो, वही चीज़ जिसमें ये सिग्नल काम सही से कर रहे हैं। और ये दीवार पास में ये अब पक्की बना दी गई। पहले ईंट दिखाई देती थी यहाँ पे, अब देखो एकदम से दीवार बना दी गई है। तो काम पूरा हो चुका है, अब ट्रेन चलने का इंतजार है। अब अपन दूसरी साइड और देख लेते हैं कि सिग्नल का काम कितना पूरा हुआ है। देखो, ये सिग्नल वगैरह काम सब पूरा हो गया है। ये देखो, और आज पुलिस भी वहाँ पे थी। अब ये देखो, दूसरी तरफ भी देख लेते हैं। यहाँ पे भी पटरी का काम तो पूरा है। और यहाँ सफाई व्यवस्था पीछे से होती आ रही है, तो सफाई व्यवस्था भी जल्दी हो जाएगी। बाकी काम लगभग कंप्लीट हो चुका है। इसमें देखो, पानी की टंकियाँ इधर लग गई हैं। ये पानी का सामने लगा हुआ है। ये सफाई व्यवस्था हो जाएगी जल्दी। ऊपर प्लेटें भी लग गई हैं, इसमें नाम और नंबर आते हैं गाड़ी के। ये प्लेटें भी लगा दी गई हैं। इंटरलॉकिंग वगैरह काम सब हो गया है। ये देखो आगे, ये ऊपर सफाई व्यवस्था का काम अब शुरू है, बाकी काम हो गया है। ये इधर पटरी पे कुछ जालियां वगैरह पड़ी हैं, लेकिन जालियां तो पास वाले नाले की, वो उस पर डाल दी जाएंगी, उसमें कोई टाइम नहीं लगेगा। और देखो, सामने सिग्नल ये पहले बंद था। पिछली बार मैं गया था तब बंद था, अब ये ऑन है, मतलब जल्दी ही ट्रेन चलने वाली है। ये देखो, सामने ये ट्रेन जा रही है, लेकिन ये सामने देखो ये सिग्नल पहले बंद था, अब ये ऑन है। अब ये देखो, दाईं तरफ ये प्लेटफॉर्म का काम पूरा हो चुका है। लेकिन सफाई व्यवस्था है ना, अभी तक वैसी की वैसी है। सफाई व्यवस्था होगी अब धीरे धीरे। प्लेटफॉर्म पर रेलवे चलने के तैयार है ट्रेन। ये ट्रेनें सामने खड़ी हैं प्लेटफॉर्म पे। शायद निरीक्षण वाली ट्रेन भी खड़ी है, जो चलने को तैयार है निरीक्षण करने के लिए। और जल्द ही चलेगी ट्रेन। ये देखो, आगे अपन चलते हैं इसमें। ये देखो, ये ट्रेन पटरी पे खड़ी है, जो चूरू की तरफ आने वाले हैं। सीकर चूरू इस रूट पे 6 और 7 प्लेटफॉर्म से आती हैं यहाँ पे। 6-7 प्लेटफॉर्म नए बन के तैयार हो चुके हैं। ये देखो, आगे गाड़ियाँ खड़ी हैं इस पे प्लेटफॉर्म पे। ये गाड़ियाँ पहले नहीं थी, अब ये तैयार हो गए तो यहाँ गाड़ियाँ खड़ी हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो, अब ये देखो, ये न्यूज़ है पेपर की। फिर स्वागत को तैयार, जयपुर रेलवे स्टेशन रीमॉडलिंग के काम के बाद पूरी तरह से तैयार, जल्दी ये प्लेटफॉर्म 6-7 का आगमन शुरू होगा। ये देखो फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छा लगा हो, शेयर, लाइक और सब्सक्राइब ना करना भूलें। सब्सक्राइब, शेयर, लाइक। थैंक यू, धन्यवाद।